तो हम लोग कहाँ जा रहे हैं? फिशिंग फॉरेस्ट कैंप में फिशिंग के लिए जा रहा है। फिशिंग और क्या आइटम को? चिकन बनाएगा क्या बोलेंगे। तो अभी जा रहे हैं हम लोग। यूट्यूब वीडियो बनाएगा। डांस हो गया हम लोग का पूरा सब बढ़िया से। देख लीजिए सब आप, ये पूरा चुंगा का खाना लोकल। कैसे लगा काका? मजा ना? ठीक है, तो ये करेगा।